मोबाइल में गेम खेल रहा हूँ ये। हाँ वो ये मोबाइल पे आता होता है। मोबाइल में खेल रहा हूँ गेम। ओ हम तो चिंकी में उतर रहे भाई। नौ सॉरी यार क्या कॉल आ गया सही उन लोग सारी दबाता रहा एक बार पता नहीं ना लोग बच्चे में गया मारता रहा हल्के हल्के पुश हो गया बता रहे घर के पास है थोड़ा ये तो सारी घंटे ऐसी ओ माय गॉड उधर तक 6x का स्कोप और पिस्टल। ओ माय गॉड दोस्त ने वीडियो देखी मेरी कहता यार कहता तू बोलता किस तरह था। ओए वो कौन आ गया? ओए ऐसा कोई नहीं है। कहता मैं देख क्या सी जाऊँ। वो बदली हो रही कंट्रोल करने में मारा बकने मारा वो लूटे करी गरीबा मैं पार बंदे मारे तो लूट करने शुरू करता ले ले मतलब ओह शिट मगर क्या करना है नहीं कहाँ पे? मेरे पास है हाँ वो तो थोड़ा सा फर्क है बस। मेरे पास यार अपने पता इतना पास आ गया मुझे पता नहीं चला ओ माय गॉड यार कान है ना अब तरस गए हैं ये आवाज़ सुनने के लिए। कौन सी मतलब इसका करने का तो मैसेज नहीं अच्छा ऐसे ना अगर इधर से हम साउंड कम कर दें तो वीडियो रिकॉर्डिंग की आवाज़ भी कम हो जाएगी। यार ये तो गलत बात है ना कान दर्द करने लगे। मैंने पहले का साउंड बाद में ऐड कर दिया था पहले रिकॉर्डिंग कर लिया था नहीं साउंड किसका बड़े यूट्यूब में ऐसे ही करते हैं जो लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं वो चीज़ तो लाते हैं जो रिकॉर्डिंग करनी होती है ना उसके बाद में ऐड कर देता है चीज़ यार उस पर मेहनत होती है। मैं कहता हूँ ऐसे कर लो ऐसे उठा के बैठ। ओ M42 M24 चाहिए? मैं ले लूँ फिर स्नाइपर गन है ये। बोलना वो बोलना बोलना वो 4x रेड जोन आने वाला है। मेरे पास साउंड आ रहा है साउंड आ रहा है बकरा तो बहुत दूर है तू है कहाँ पे? मुझे किल नहीं मिला ठीक कर दिया। मुझे किल नहीं मिला हमने बहुत किल करा दिया मुझे बंदे बहुत कर यार मेरे पास स्कोप कोई नहीं है। तो दफ़ा गन अच्छी मिली है स्कोप नहीं मिल रहा। 4x मिल जाए 6x मिल जाए 6 मिल जाए तो क्या ही बात है।
4 है तो 4 ही दे दो। कितने कौन सा है तेरे पास? मेरे पास 4x का लगा हुआ है एक और रोबोट है 4x का लेना। हाँ दे दे। ये मैंने अंदर से दिया चलो क्या है मैं वैसे खेल रहा 4x वाले अरे अंदर आ जा इधर आ इधर आ गया इधर ही आ। आजा आ रहा हूँ सब तो कर। मेरे पास है अंदर जाएगा किधर चला गया है बता ये भाई का काम मेरा नहीं है छोटे से घर मेरे छोटे से घर इधर सामने बता मिला मिला मिल गया मिल गया। और कोई नहीं सारे हम मार दें चले पर यार भी पकड़ लेंगे यार ये बहुत सुनना है मतलब निकल गया मेरे पीछे आ जा चलो तेरे पीछे आ। तो टेंपर नीचे आ रहा है तो फिर मुड़ गया बोलना नहीं है यार बकर बंदा लग रहा है तेरे पास है वो इधर आ बकर तेरे पास 4x है इधर आ तेरी तरफ ही आ रहा हूँ यार जल्दी यार तो मैंने 4x दे दिया था मेरे पास 2 है मैंने तो हल्के हल्के मारे हैं कहाँ पे है? यार सामने देख पत्थर नजर आ रहा है हाँ वो पत्थर पे छुप गया है वो इसने अपना वो कर दिया इधर आ यार जल्दी आ यार इसको फेल लेना है इसने मारा इतने दूर से पीछे है फिर इसको निकलना नहीं है इधर तो थोड़ा सा इधर जा रहा मैं इधर आ गया अगर होता ना तो स्कोर के लिए आ रहा हूं तो जो तो भेज नहीं दे वो निकल गया यार कहां सामने जाना है इधर ही गया है यार इस पत्थर के पीछे जा रहा है बहुत अच्छा कहां जा सकता है मेरे नो कर दिया था उसे मैंने कहा नॉक किया इतना डैमेज दिया था अच्छा खासा मैंने वो तो डैमेज पूरा ही रहता है आजा फिर जून के अंदर चले वो भी अंदर चले गया होगा इधर जा रहे हैं मैंने कहा तो बोलना नहीं है तो बस में की है ऐसे ही तो कौन जाना जोड़ के अंदर हाँ बस पहुँचने वाला बस और ये भी आएगा यार अभी देरी हो गई मेरे पास एम4 से भी एम2 से यार बनते हैं ना तो सिंह को ले मेरे पास M4 वो है AKM है बस मेरे पास उसकी मेरे पास 139 गोलियाँ हैं मेरे पास सब कर हो गया वो चलो टाइम से बाहर निकल गया अच्छा बात सुन रहा था
ये आई के पर है अरे आई क्या लिखा होगा मैप के अंदर तू किधर खड़ा हुआ है इसमें ओए यार वेक्टर वाला तेरा मिशन हो गया था तो प्रॉब्लम है पूरी ये कंप्लीट है मैं तो ये गया पर हो गया पता सोच में हो गया पता सोच क्या होगा क्या निकला निकला गया अंदर से I need a sight scope. अंदर ना तेरा सोच ही निकला मेरे इधर मेरे पास आसान है पता सोच करना तू मर गया ये कौन है नहीं अभी नहीं पता कहां है एक बढ़िया है नहीं मेरे पास M416 कहाँ पर ये कार्नेट है इस दफे के अंदर पीछे से सामने क्यों गिरा इसमें इधर है ये क्या आ ये दफे के अंदर है इसके अंदर वो तो बोलेगा था वो बता रहा काम नहीं किया इधर आइए इस दफे के अंदर काम नहीं किया इसके अंदर जाने लगा इधर सामने रुक जाए पहले गोली किसने चलाई है वो देखो तो सामने कैसे देखेंगे आप बार से तो लूट नहीं करने वाले हम जा रहे हैं एक मिनट ये स्कोर मिल गया वो फिर चलिए डॉक्टर ध्यान से बच के इसके पास से पक्की बात है कहाँ पे कार्नेट है यार मेरे सामने है यहाँ पे आ रहा है पानी से चल रही है मैं तो मुझे लगता है अब तक वो मार सेफ नहीं के वो तो उधर मारा बंदा ग्रीन लाइट कर रही है बकर वो दौड़ रहा है बकर वो दौड़ रहा है जरा बकर यार मुझे स्कोप चाहिए कहाँ पे है तो मैंने इतना डैमेज दे दिया है ना मुझे मरना नहीं इसमें मुझे पता है वो तक स्कोप ना हुआ था मार दिया कहाँ मारना है दौड़ गया सामने पहाड़ के अंदर अब वो यहाँ से आया हम तो घूमते जा यार ना मैं स्कोप में रहने दे किधर है यार तू किधर है ये देख सामने पहाड़ी के पास बंदे निकल रहे हैं इसे सामने पहाड़ी को चला गया क्रॉस कर गया इसको मैं जाने नहीं देना तो दूसरा बंदा है मैंने मारते मरते बचा तो स्कोप मिला मुझे फौरन बताएं तो अच्छे खासे फील्ड निकल रहा है उसको निकलना पहाड़ी के पीछे है उसके बाद प्रॉब्लम है कि लेट है मुझे कवर देगा इतना गलत किया है उसने वो है बड़ा आ गया ये तो जो है वो बक्का मार गया यार ये वही है उसको मारना है इधर बस इधर ध्यान रख किसने ऊपर आना ना वो यार मेरे पेट के पास मुझे पता नहीं चला गया था ये कैसे देखूँ मैं वो जब मैंने मारना फिर उसे देख सकते हो तो मैं देख रहा हूँ मैं ये नहीं है ये जहाँ से सामने उसने आया ना मेरे पेट पर ही ना देखो तो नजर आ रही हो बिल्कुल सामने है इस जगह पे वो इधर से बैग आ गया एग्जिट तो नहीं किया अभी वो नजर आ रहा है थोड़ा मेरे इधर है वो कोने में से
उसका ध्यान से उसकी पकड़ी हल्दी वाली गानी है सब निकल गया काफी बना के बैठे हुए ठीक है निधन करना है तो बंदे की लोकेशन बता दी है ध्यान से किसी ने आगे मार दे वो मर गया होगा पीछे मैच पूरा करना है तो देगा चिकन डिनर कितना किल है चिकन डिनर मुश्किल है एक ही है अभी जो तुम्हारा कितने रह गए थे बाकी 5 7 में 5 7 7 है 2 और मैं आगे बाकी 5 बस फिर वो मर गया 6 है इस टाइम 5 और मैं मर गया ना कुछ 7 6 रह गए वो दोनों डाउनलोड हो गए दोनों डाउनलोड हो गए आप बोल रहे हो हां यार एक और गेम के लिए डाउनलोड हो गया उसको मैं देखने में उसको लेना उसको तो गेम पूरी जितने डाउनलोड करना यार मैं मिशन करना अच्छा वो दिखा दे मिशन करे करता नहीं मिशन हो तो विंडो वो 3 हो गए मतलब हुआ कंप्लीट हाँ अभी तो हुआ बाकी वो एंड आ गया मैंने मतलब करना पकड़ मतलब टीडीएम कह रहा है हाँ हाँ मौसम क्या कर रहा टीडीएम हाँ सरदार नहीं कर रहा इसको खेलने दो यार मैं वो गाड़ी जा रही है वैसे थोड़ी ताज़ी आवाज़ खा के होता जा रहा उठ तो जा मुझे एक मिनट यार एक मिनट वो तो ग्रीन आई गेम तो टिकट बंद करता है थोड़ा नहीं होता जनाब क्या स्कोप रखा है जोन तो दे जाई जा रहा एक मैंने खाली चलनी पड़ी है ऐसा नहीं खाली चलनी क्या कह रहा हूँ बस खेलना था कार सब अब कुछ डाउनलोड करना कहीं मैं बता दिया सब कुछ है वैसे अब उदा भी ऑनलाइन हुआ है वो जेल भेजे पीछे हो पीछे हो नहीं एक मिनट सब्र कर ले इसको सेट नहीं करनी आती पिंडू ये वो आ गया मुझे इसे तो कर बात हेलो चल कर हेलो बुदे बुदे कैसे है मुझे तू लो जाके गया भी हो गया उसके बाद तू आया ही नहीं है मैंने कहा तू लो जाके गया से हो गया तू आया क्यों नहीं सारी तो नहीं लगाया फिर अब करें शुरू रुक जा बक्के को भी ऐड कर ली मत कराई जरा रुक जा उससे दिन बात कर यार जरा मेरा दोस्त है वो भी काले जरा उसकी थोड़ी सी गेम लग रही है तो कल यार गाड़ी अंदर कर लेने की और सुना आ गया लोड से क्या कर रहा हूँ हैं ओपन ही घूम रहा हूँ ओपन ही पटियाँ हो रही हैं बकवास साहब दो जाने रह गए मोटू यार ये कितना मुझे बुरा लग रहा है देखने में बड़ी स्क्रीन पे मजा ही अपने मोटू स्पीकर तो नहीं ऑफ तो नहीं कर दिया ऑफ है ऑफ है अब भाई ऑन है वो कहीं गया है वैसे हाँ पकड़ पकड़ के आ गई ज़्यादा तो करना है ना हमारे पास है ओ वो गोली पड़ी ओए हाँ बहुत बहुत कहाँ गया हो गया था कहाँ चला गया था लोहर से आ गए लोहर से आ गए कब आया
अच्छा खूब मस्ती की है, मैंने खूब मस्ती की है भाई। तेरी तो क्लियर आ रही है, अब तुम्हारे कोई इधर इशू बन रहा है, तुम्हारी स्टार्टिंग में कोई मसला है। हमारी बात छूट जाती है, हैंड पे सही जाती है। एक आइडिया दूं, कोई सेकंड है भैया ले इसको चला के ऐसे सुनने वाला लगा दें। और ऐसे नभी खेल कर पाइए, मैंने कहा मैंने लगानी है। मैं देखा तू ऑनलाइन बैठा हुआ है, साहब मेरा दोस्त है। वो एक मिनट यार दे यार, कुछ है कोई नहीं है, वैसे ने खेल लिए पहले ही। तेरी हैंड कहाँ है? बकर इधर रह गया, और तेरी हैंड फ्री किधर है? बस 2 लोग रहते हैं मारने वाले। मेरी हड्डी नीचे बड़ी हो गई। यार कोई ग्रेनेड ही दे दो। चुनिया भेज देना अभी लोग यार। साहब आज कुछ चाहिए कितने रह गए? 2 लोग रहते हैं और मैं कहता हूँ जल्दी जल्दी मैं मर जाऊँ। मैं अभी आगे नहीं आ रहा। ये लगा ना, तू खेला तो मैं खेल रहा था, कब का